एक ऐसी लेक जिसमें जाने के बाद इंसान पत्थर का बन जाता है। अफ्रीका के तंजानिया में एक ऐसी लेक मौजूद है जो किसी भी इंसान या जानवर को पत्थर का बना देती है। इस लेक का नाम नेचर लेक है। इस लेक में लोग पत्थर इसलिए बन जाते हैं क्योंकि इस लेक के बगल में ही एक एक्टिव वोल्केनो है जिसमें से अक्सर सोडियम कार्बोनेट मिनरल निकलकर इस लेक में आकर जम जाते हैं और यहाँ का तापमान भी 68 डिग्री सेल्सियस हो जाता है और यहाँ का पीएच वैल्यू भी 10.5 है जो कि बहुत खतरनाक माना जाता है। और इसीलिए जब कोई बर्ड यहाँ पानी पीने के लिए आती है तो यहाँ पर पत्थर की बन जाती है।